रहीम आज एक बड़े अहम मौजू की तरफ़ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ आपने नोट किया होगा कि जब भी हम YouTube पर जाते हैं कुछ खोलने के लिए कुछ ही देर बाद हम देखते हैं कि उर्दू में लिखे हुए छोटे छोटे क्लिप्स होते हैं जिन पर ज़ुमानी किस्म की एक गुफ्तगू होती है और अखलाक से गिरी हुई गुफ्तु है वो और उसमें जो तस्वीर या पिक्चर भी होती है वो भी एक किस्म की आधे कपड़ों से आज़ाद जिसम किसी का दिखाया गया है ना जाने कहाँ से ये लोग फ़ोटो लेते हैं कहाँ से पिक्चर लेते हैं और कितने अदब के लिहाज से घटिया किस्म की ज़बान इस्तेमाल करते हैं ये लोग हमारी ही सोसाइटी का हिस्सा हैं उसी मुल्क में रहते हैं जहाँ हम आप और हम रहते हैं जिस किस्म की गुफ्तु ये करते हैं समझ में नहीं आता कि क्या ये गुफ्तु जो इन्होंने यहाँ लिखी है उनके अपने घरों में भी ये गुफ्तु इस्तेमाल होती है और जिस किस्म के लिबास के साथ ये किसी ख़ातीन को दिखाते हैं क्या इनके यहाँ इन्हीं किस्म के कपड़ों का रिवाज है हम एक इस्लामी मुल्क में रहते हैं चाहे कुछ भी हो कितने भी गिरे हुए हों हम हम मुसलमान हैं इन क्लिप्स को दिखाने का इसके सिवा क्या मकसद हो सकता है कि कोई भी शख्स ये क्लिप देख कर एक मिनट के लिए क्लिक करें और उनको एक व्यूअर व्यूअर मिल जाए एक व्यू मिल जाए उन सरफ ना सोचिए अंदाज़ा लगाइए ये, ये लफ्ज़ भी फहाशी के लफ्ज़ हैं ये तस्वीरें भी फाशी की तस्वीरें हैं और अल्लाह ने कुरान में ओपनली कहा है खुले लफ्ज़ों में कुल्न मा हर्रमा रब अलफवाहिशा माँ जहा मिन व मा, मा बतान ए मोहम्मद अल्लात वसलाम इन्हें कह दीजिए फरमा दीजिए आप कि तेरे रब ने फ़हाशी को हराम करार दिया है हराम है जिस तरह सुअर हराम है जिस तरह शराब हराम है बड़े बड़े कबाल हराम है ये फ़हाशी जो वो लोग दिखा रहे हैं ये भी हराम है जिस चीज़ की दावत दे रहे हैं वो अगर कोई भी शख़्स उसे कबूल करता है तो ये जो भाई करने वाले हैं ये पोस्टर लगाने वाले हैं उस बराई में बराबर के हिस्सेदार हैं। याद रखिए है, रोज़ी कमाने का सिर्फ़ एक यही ज़रिया रह गया हमारे पास क्या हलाल के जराए नापैद हैं हमारे पास इखलाकी तौर पर जिस कौम का हम हिस्सा है, वो हैं वो कहाँ पहुँच गए हम यानी मुशरा इन बातों की इतना इन्वाल्व है वो कि रोटी कमाने के लिए भी आप लोग चंद टकों की खातिर ये हिले इख्तियार करेंगे जो इखलाक से भी गिरे हुए हैं और अल्लाह की नज़र में भी हराम है ये ख़ास तौर पर मैं नौजवानों को और वो लोग जो इंटरनेट से वाकिफ़ हैं जब भी इस किस्म की तस्वीरें देखें मैसेज देखें कोई क्लिप देखें फ़ौर उनको इन पर एक्शन लेना चाहिए और इन लोगों के ख़िलाफ़ ख़ुद उनको जो है किस तरह भी इंटरनेट पे पैगाम पे भेजे जाते हैं मुझे नहीं मालूम उन्हें अवेयर करके इस बात को उन्हें बताना चाहिए कि आप माशरे में आप आप क्यों हिस्सा बन रहे हैं ये ये गंदगी फैलाने का ना खुदा हम सबको तोफ़ी दे अच्छी बातें फैलाइए अच्छी बातों की कमी रह गई है क्या यार कि दुनिया में यही एक मौजू रह गए हैं घटिया किस्म के जिस पर हम उतर आएँ फिर मैं दोबारा नौजवानों से अपील करता हूँ कि इस किस्म की जो जहनीत है उसके खिलाफ आप उठ खड़े हों हर बुराई को रोकने के लिए बेहतरीन तरीके हैं और ये तरीक़ा तो बहुत ही बेहतरीन है याद रखिए जैसे मैंने पहले कहा था हम भी इसीलिए लिए यहाँ आए हैं यूट्यूब पर कि अल्लाह की अल्लाह का पैगाम दे सकें अल्लाह का किसी को हुक्म सुना सकें भलाई की बात कर सकें आप भी भलाई और ख़ैर फैलाइए जो लोग बुराई भलाने की कोशिश कर रहे हैं आप उनके खिलाफ उठ खड़े हों महजिब तरीके से अच्छे तरीके से जो गुफ्तु उन्होंने की है मुझे और आपको जेब नहीं देता कि हम भी ये गुफ्तु इस्तेमाल करें अच्छा तरीके से उनकी असलाह की कोशिश कीजिए अल्लाह मुझे और आपको अपने रास्ते पर चलने की तोफ़ीक़ा फ़रमाए व मिलाबलाग व आखिर दावाना अनिलहदिल्ल रबालम